सबसे पहले राधे राधे आप सभी भाइयों को। आज मैं सुबह गौशाला पहुंचकर सबसे पहला काम अपने गौ माता को दवाई देने से करता हूं। इसके बाद मैं सभी गौ माता के नाद में डालता हूं कुटी और चोकर को भिगा के अच्छी तरह से सानने के बाद मैं शुरू करता हूं मिल्किंग की तैयारी। और पहला धरती माँ को अर्पण करने के बाद मैं मिल्किंग करता हूं कंप्लीट। उधर भोला की माँ अपने पुत्र वियोग में व्याकुल थी और वह अपने पुत्र को बुलाए जा रही थी, लेकिन मैं जाके देखता हूँ तो भोला के नाभि में घाव हो गया था। इसलिए मैं उसे एक कपड़ा अच्छी तरह से लपेट के लेके आता हूँ मिल्किंग के लिए। इधर भी अपनी गौ माता का मिल्किंग कंप्लीट करने के बाद मैं रामधेनु को भी लेके आता हूँ मिल्किंग के लिए। आज कामधेनु ने बिल्कुल परेशान नहीं किया, अच्छी तरह से मिल्किंग कराई। राधे राधे।